हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, कुछ भी कर रहे हो साउंड नहीं आ रही है फ़ोन से, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। क्योंकि इस वीडियो में मैं 100% सॉल्यूशन बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने फ़ोन के साउंड को वापस ला सकते हो अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, फिर भी अगर नहीं आ रही है इन तरीक़ों से, फिर आपको उसके बाद क्या करना है वो प्रोसेस भी मैं डिस्कस करूँगा। तो मैं आपको इसमें 6 तरीके बताऊँगा, 6 तरीकों में से कोई भी एक तरीका आपके लिए काम कर जाएगा और आपकी परेशानी ठीक हो जाएगी। तो सीधी बात, नो बकवास, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला तरीका है, आपको क्या करना है, साउंड अप करना है। साउंड अप कैसे करना है? आपके फ़ोन में अगर आवाज़ नहीं आ रही है तो आपको ये साइड वाला जो 2 बटन होते हैं, आवाज़ कम करने के, आवाज़ ज़्यादा करने के, आपको अभी मेरे फ़ोन में दिखाई दे रहे होंगे। तो आपको इसको साउंड अप करना है, मतलब आवाज़ पूरा ज़्यादा करके तब वीडियो चला के, गाना चला के देखना है कि आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। ठीक है, तो ये साउंड अप हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, साउंड अप के जो नीचे, साउंड अप और साउंड डाउन का जो नीचे वाला 3 डॉट का ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे 3-4 ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे। इसमें आपको सबको क्या करना है, सबके साउंड को बढ़ा देना है। ठीक है, सबके साउंड को आपको क्या करना है, बढ़ा देना है। इसमें जैसे आप सबके साउंड को फुल कर देना, फुल कर देने के बाद फिर से आपको चला के देखना है गाना, वीडियोस, आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। फिर भी नहीं आ रही तो आप क्या कर सकते हो, आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के लिए आपको ऊपर से यहाँ से सेटिंग में जा सकते हैं। सेटिंग में जाके आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे नीचे जाना है और यहाँ पे आपको दिख जाता है ऑप्शन साउंड एंड विब्रेशन का। ठीक है, ये वाला ऑप्शन जो दिख रहा है, अगर दिखाई नहीं दे रहा हो तो ऊपर आप यहाँ से सर्च बार से सर्च कर सकते हो, साउंड लिख के सर्च करना आ जाएगा। ठीक है, तो साउंड एंड विब्रेशन वाले ऑप्शन में अभी चलते हैं, उसमें आपको चल के मैं बताता हूँ क्या करना है। ठीक है, तो साउंड एंड विब्रेशन वाले ऑप्शन में आप जाओगे, यहाँ से क्या करना है आपको, इसमें भी सारे जैसे मैंने फुल करके रखा है साउंड वगैरह। उसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करोगे, यहाँ पे रिंगटोन आपको चेक कर लेना है कौन सा रिंगटोन है। कोई ऐसा रिंगटोन तो सेट नहीं है जो बहुत जिसका साउंड कम है, साउंड आ रहा हो फिर भी आपको सुनाई नहीं दे रहा हो। ठीक है, तो रिंगटोन आपको चेक कर लेना है। उसके बाद नोटिफिकेशन साउंड, यहाँ पे आप क्लिक करके इसको क्या कर सकते हो, इसमें से आपको अच्छा सा साउंड ले सकते हो। ठीक है, मतलब जो ज़्यादा सुनाई दे। अगर रिंगटोन की प्रॉब्लम है तो यहाँ से आप ये चीज़ें चेक कर लेना, इसको एक्सप्लोर कर लेना। ठीक है, फिर भी आपकी आवाज़ नहीं आ रही है फ़ोन की, किसी से बात करते टाइम आवाज़ नहीं आ रही है, गाना चलाते टाइम ना आ रही है, वीडियो देखते टाइम आवाज़ नहीं आ रही है, इन सारे परेशानियों की समस्या का जड़ मैं बता रहा हूँ आपको क्या है। आपको सबसे पहला जो आसान सा तरीका क्या है, आपको फ़ोन को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के लिए आपको पावर बटन लंबे टाइम तक प्रेस करके रखना है। उसके बाद आपको 2 ऑप्शन यहाँ पे आते हैं, रीस्टार्ट का ऊपर की तरफ और नीचे पावर ऑफ का। ठीक है, ये वाला पावर ऑफ का है और ऊपर वाला रीस्टार्ट का है। तो ऊपर आपको क्लिक करके छोड़ देना है रीस्टार्ट का ऑप्शन जो है इस पर। अभी मैं रीस्टार्ट नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो मेरा फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा। ठीक है, तो ऊपर वाला रीस्टार्ट कर देना है, एक बार छोड़ देना है, ऑटोमेटिक आपका फ़ोन ओपन हो जाएगा बंद होकर। ठीक है, कुछ दबाना नहीं है। उसके बाद फिर आप देखना साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा। फिर भी नहीं आ रहा है तो आप क्या कर सकते हो, आपको ट्राई करना है ईयरफोन लगा के अपने फ़ोन में जो ईयरफोन का होता है ऑप्शन, फ़ोन में जो ईयरफोन का स्लॉट होता है उसमें ईयरफोन लगाना है, लगा के निकालना है। ठीक है, लगा के फिर ईयरफोन लगा के चेक करना है उसमें साउंड आ रही है कि नहीं आ रही है। उसके बाद उसको निकाल के चेक करना बाहर आ रही है कि नहीं आ रही है। ठीक है, तो हो सकता है ईयरफोन का वो लग गया हो, ईयरफोन आपके फ़ोन में, जिस वजह से साउंड नहीं आ रही हो, तो वो भी ठीक हो जाएगा। ठीक है, वैसे ईयरफोन लगता है तो ऊपर आपको यहाँ पे दिखाई देता है ईयरफोन का ऑप्शन। अगर दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब लग चुका है, और नहीं दिखाई दे रहा है इसका मतलब कोई और प्रॉब्लम है, या तो स्पीकर ख़राब है या फिर कोई और परेशानी है। तो ये सारे तरीके आप आजमा सकते हो। इन तरीकों को आजमाने के बाद 90% लोगों की परेशानी ठीक हो जाती है। फिर भी 10% जो लोग होते हैं जिनकी परेशानी ठीक नहीं होती है, क्योंकि उनका हार्डवेयर में प्रॉब्लम होता है, अंदर मोबाइल के अंदर कोई प्रॉब्लम होती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके 10% के लिए भी सोल्यूशन है कि आपको आसपास कोई मोबाइल शॉप हो तो उस पर जाके अपना चेकअप करा सकते हो मोबाइल का, कि क्या परेशानी है उसमें, मतलब अंदर स्पीकर ख़राब है, क्या है क्या नहीं है। तो ऐसे आपकी परेशानी भी ठीक हो जाएगी। तो आई होप इस वीडियो से आपको हेल्प हुई होगी। वीडियो पसंद आया हो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस हमारे चैनल पे आती रहती हैं। कोई भी आपका सवाल हो तो कमेंट में पूछ सकते हो, क्योंकि हम कमेंट का भी रिप्लाई देते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।